दोस्तों आज अपन बात करेंगे मॉन्टेक एबी टैबलेट के बारे में, जिसमें एसेब्रोफाइलिन और मोन्टेलुकास्ट आता है। ये 10 गोली की पैकिंग में आती है। इसकी मार्केट प्राइस की बात करें तो 308 रुपये 10 गोली का रहता है। इसके अंदर एसेब्रोफाइलिन 200 mg और मोन्टेलुकास्ट 10 mg आता है। ये अगर किसी पेशेंट के छाती में कफ जम रहा है, गले में खराश हो रही है और ये कफ निकालने का काम करती है गोली, इसको सुबह शाम लिया जाता है खाने के बाद। बहुत ही बेहतरीन टैबलेट है। मार्केट में हर मेडिकल स्टोर पर ट्राई कर सकते हैं आप, ये आसानी से मिल जाती है। बहुत ही बेहतरीन चीज़ है।